अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू आज का हमारा टॉपिक है केस टेकिंग होम्योपैथिक तरीका इलाज के मुताबिक एक ترتیب देते हैं होम्योपैथिक साइंस भी है और आर्ट भी केस टेकिंग एक ऐसा आर्ट है जिसे अगर आपने किसी शख्स की ابتدائی केस टेकिंग को 100% यकीनी बना दिया तो आप यकीन उसका उसकी अलामत और उसकी होम्योपैथिक दवाई के इंत को बेहतर कर सकते हैं केस टेकिंग में सबसे पहले आपको पेशेंट का जो नाम है वो जानना जरूरी है उसके वालद साहब का नाम उसकी उम्र उम्र जो है वो भी केस टेकिंग में बहुत अहम किरदार अदा करती है क्योंकि बहुत से ऐसे मसायल हैं जो वक्त और उम्र के साथ ही मरीज के साथ पेश आते हैं इसके बाद मरीज की जिन्स, के वो औरत है मर्द है बच्चा है बच्ची है ठीक है वो उसका जानना भी जरूरी है मालज देख कर ही पहचान लेता है और उसे नोट कर लेता है इसके बाद केस टेकिंग में पेशेंट का जो रहा नंबर है वो भी जानना बहुत जरूरी है इसके दो तीन जो है वो वजूहत हैं जिसके पेश नजर जो कॉन्ट्रैक्ट नंबर है वो जानना जरूरी है बास को का पेशेंट आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है और आपने उसका नंबर सेफ किया होता है और आप सेफ होने की वजह से बानी इस बात तक पहुंच जाते हैं अंदाजा हो जाता है कि ये पेशेंट को आपने कौन सी दवाई दी थी या कि कोई ऐसा मामला जो आपको पेशेंट के जाने के बाद याद आता है कि मैं ये पेशेंट को बता दूं कि आपने फला चीज इस्तेमाल नहीं करनी या फला करनी है और कुछ कॉन्ट्रैक्ट नंबर की वजह से आप उसे बता सकते हैं जहां वो रहायश पजीर है वो जानना बहुत जरूरी है कि वो एक शोर वाले इलाका है वो एक डस्ट वाला इलाका है पोल्यूशन वाला इलाका है या जो भी है उसके उस इलाके के मुतलक المعلومات होना बहुत जरूरी है इसके बाद आप जो केस टेकिंग में उसका डेट ऑफ बर्थ या इसके बाद आप पेशेंट का से ये सवाल जो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि मर्ज़ कहाँ वाक्य है यानी कि मर्ज की आपकी बॉडी में जो लोकेशन है वो कहाँ की है यानी कि मर्ज की आपकी बॉडी में जो लोकेशन है वो कहाँ की है यानी वो आपके पेट में है बाजुओं में आपको तकलीफ़ चल रही है सर में आपको तकलीफ चल रही है पैरों में आपको तकलीफ चल रही है इसे आपने नोट करना है दे इसमें हमने ये हमने एक टेल लिखी है है आप इसे फिल करते कि मर्ज बॉडी के किस हिस्से में वाकया है के पेज पे आपको ये लिखना भी जरूरी है कि मरीज क्या महसूस कर रहा है यानी कि मरीज सर्दी महसूस कर रहा है मरीज की फीलिंग क्या है वो आप मरीज से पूछेंगे और इसे नोट करेंगे कि मरीज जो है वो क्या महसूस कर रहा है मर्ज किन किन असबाब के तहत किन वजूहत के तहत मर्ज में शिद्दत आती है और किन अस्बाब के तहत या किस वजह से मर्ज में जो है वो कमी आती है के मरीज कहते हैं कि मैं पानी पीता हूँ तो मुझे फाका है या मैं ठंडी हवा में जाता हूँ तो मुझे फाका होता है या ठंडी हवा में मुझे शिद्दत होती है इस किस्म के तमाम सवाल आपको जानना जरूरी है। अब एक ऐसा सवाल है जो आप मरीज से पूछेंगे कि आप इसकी आपके नजदीक हमने तो डायग्नोस्ट करनी है या हम करेंगे उसे आपके नजदीक इस तमाम जो आप मेरे पास आए हैं अपने मामला को लेकर इसकी क्या वजुहत आप समझते हैं कि इसकी क्या वजह समझते हैं इसमें परसेंट मरीज जो है वो आपको बता देता है कि मुझे लग रहा है कि मैंने आज से दस साल पहले कोई कुश्ता जाफरान अक्से कस्तूरी हकीम से खाया था उसकी वजह से हो गया या आज से एक साल पहले जो था वो मुझे बहुत ज्यादा खौफ आया किसी चीज से या मल्टीपल वजुहत जो मरीज महसूस कर सके अगर मरीज आपको नहीं बता सकता तो फिर आपने अपनी डायग्नोस्टिंग जो आपकी तश्स आपने करनी है उसके बाद भी आप लिख सकते हैं आपने आम अलामत जो है वो लेना बहुत जरूरी है ठीक है आम अलामत में वो अलामत आ जाती हैं जो बिल्कुल आम हो जैसे मरीज कहते हैं कि मैं बहुत ज्यादा सो रहा हूं उठ रहा हूं और इसके बाद कुछ खास लेना आपको बहुत जरूरी है ये बनाया हुआ है इसके ऊपर आप लिख सकते हैं ठीक है ये अगर मेरी कैमरे की आंख आपको दिखा सके कि इसमें ये एक साइड पे सारा लिखा हुआ है कि इस तरह इतने जगह खाली रखी है जिसमें आपने उस वक्त जो जो आपके जहन में अद्वियात आ रही हैं उसे आपने लिखते जाना है यानी कि आपने उसकी अभी दवाई की सिलेक्शन नहीं की मरीज को दवाई देने के लिए नहीं आप लिख रहे आप अपनी मेमोरी के लिए लिख रहे हैं कि ये मैंने इस लग रहा है कि इसमें इसकी अलामत मिलेंगी लग रहा है कि इसमें इसकी अलामत मिलेंगी जो केस टेकिंग जो है वो दो हिस्सों पर जो है वो मेरे नज़दीक मेरे तजर्बे के मुताबिक दो हिस्सों पर मुश्तमिल होती है नंबर एक के वो इंफॉर्मेशन जो आप मरीज से ले रहे हैं जिसे जिसका जिक्र आज हम अपनी इस वीडियो में किया है कि आपने मरीज से ये ये कुछ पूछना है उसके बाद वो इंफॉर्मेशन जो आपने क्रॉस क्वेश्चन करने हैं और वो क्वेश्चन करने हैं जो मरीज से रिलेटेड हो मरीज के करीब हों, वो वाले क्वेश्चन जो आपने करने हैं, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में उसका बताएंगे आपको कि आपने वो कैसे करने हैं ये, तो अब तक के लिए इजाजत दें इंशाल्लाह किसी नई वीडियो के साथ तशरीफ तो लाएंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है आप इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकॉन का नीचे जो बटन है उसे क्लिक करें और कमेंट्स करें कि आप किस किस्म की जो मजीद वीडियो जो है वो होम्योपैथिक के मुतल आप जानना चाह रहे हैं